بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ومن نفثه ومن همزه. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة، أعدت للكافرين. صدق الله العلي العظيم، ونفعني وإياكم بالذكر الحكيم. آپ نے ابھی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 24 کی تلاوت سماعت فرمائی، اس کا ترجمہ سن لیجئے، پھر ہم اس کی انشاءاللہ تفصیل تھوڑی سی بیان کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، پس اگر نہ کر سکے اور تم یقیناً ایسا نہیں کر سکتے، تو پھر تم اس آگ سے بچو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں. الناس والحجارہ، الناس ہیں انسان، حجارہ پتھر، اور یہ تیار اس کا ایندھن ہوں گے انسان اور پتھر، اور یہ تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. صدق اللہ العظیم. یہ آیت کا ترجمہ ہے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ تم اگر نہ کر سکے اور تم کر بھی نہیں سکو گے، یہ کیا اس میں بات ہے؟ بڑے اس میں سمندر ہے اصل میں. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا میں اللہ تعالیٰ اشارہ کر رہے ہیں پچھلی آیت کی طرف. پہلے جو اللہ بات کر رہا ہے نا، بات گفتگو چلتی آ رہی نا، تو وہ تفصیل سے سن لیجئے گا. اس میں وہاں بات ہوئی تھی 23 نمبر آیت میں کہ تمہیں اگر کسی قسم کا کوئی دل میں کھٹکا، کوئی ایمان تمہارا ڈاما ڈول ہے، کوئی جیسے منافق بھی تھے، کافر بھی تھے، فاسق بھی تھے، فاجر بھی تھے، سب کو چیلنج اللہ نے کیا اس وقت بھی اور آج بھی، کہ کسی کو کوئی ہے نہ بے یقینی کہ اس کے ایمان میں کوئی خلل آ گیا، یا ایمان ہی نہیں ہے، یا وہ سمجھتا کہ نہیں یہ رب کا کلام نہیں ہے، تو اللہ کہتا ہے لاؤ نہ پھر ایسی کوئی چیز، قرآن لے کے آؤ. فَأْتُوا بِهَذَا الْقُرْآنِ، اس جیسا مِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ، قُلْ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِ، قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنِ، ان جن و انس کو کہہ دو کہ تم جو ہے نا یہ کر نہیں سکتے، چلو لے آؤ اس جیسا، لیکن تم کر نہیں سکتے. یہاں وہ بات ہو رہی کہ اللہ نے چیلنج کیا، قرآن جیسا کچھ لاؤ نا، قرآن لے آؤ، وہ بھی نہیں لا سکتے، چلو 10 صورتیں لے آؤ، وہ بھی نہیں لا سکتے، ایک صورت ہی لے آؤ. تو اب یہاں اللہ کہہ رہا ہے، اب یاد رکھنا، فرض کرو تم نے یہ چیلنج ایکسیپٹ کر لیا کسی مائی کے لال نے جو اللہ کے آگے کھڑا ہو جائے کہ ہاں میں لے کے آؤں گا. شرط کیا رکھی تھی اللہ نے؟ میری بات نہیں ہونی چاہیے، یہ نہ ہو کہ تم میرا ہی چرا کے کچھ بنانے کی کوشش کرو، وہ تو چوری ہے. جینون اپنی چیز لاؤ، اللہ کے علاوہ کوئی بھی تمہارا مددگار ہو سکتا ہے. لیکن اگر تم ایسا نہ کر سکے، تو آگے اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اگر ایسا نہ کر سکے تو تمہارا یہ انجام ہوگا یا یہ حشر ہوگا. اللہ تعالیٰ اس میں کہتے ہیں اور تم ہرگز ایسا نہیں کر سکتے. سبحان اللہ، یہ جو جملہ ہے نا، جو اللہ نے انجام یعنی کہ شکست سے پہلے ہی جو ہے نا وارننگ دے دی ہے کہ یہ کوشش کرنے کی اگر تمہیں ہے نا ضرورت، یا تم سمجھتے ہو کہ تم بڑے کوئی وہ ہو، تو کر لو، لیکن تم ایسا کر نہیں سکو گے، کامیاب نہیں ہو سکتے. تم کوشش کر لو، لیکن تم ایسا کرو گے تو ہرگز ہرگز کامیاب نہیں ہوگے، لہٰذا اب ڈر جاؤ تم. یہ جو اللہ نے لفظ بولا نا، یعنی کیسی بات ہے؟ مثال میں آپ کو دیتا ہوں، فرض کرے دو لوگوں کا کوئی چیلنج ہے، اور جو چیلنجر ہے وہ کہے کہ تم یہ جو چیلنج میرا ایکسیپٹ کرنے لگے ہو نا، تم کر تو لو، لیکن اگر تم ہار گئے تو تمہارا یہ انجام ہوگا. لیکن اس کی بجائے وہ یہ کہہ دے کہ ہار گئے یہ انجام ہوگا، یہ چھوڑو، تم نے ہارنا ہی ہارنا ہے، تم یقیناً کامیاب نہیں ہو سکتے، اب آگے سن لو. یہ اس میں بڑے زیادہ، اس میں جیسے کہتے ہیں نا، زور دے کے کہا گیا ہے، یعنی کہ اس میں زیادہ یقین آ گیا کہ سننے والا پڑھنے والا مان جائے کہ بھائی واقعی میں نہیں اس کے مقابلے میں کھڑا ہو سکتا. ایک تو اس میں یہ حکمت کی بات ہے، یہ جو جملہ ہے نا کہ اور تم ہرگز کامیاب نہیں ہو سکتے، ولن تفعلو، تم ہرگز نہیں جیت سکتے. چیلنج کرنے کا اگر سوچ لیا ہے نا تم نے، اگر تم نے ایسا، تم کامیاب نہ ہوئے اور تم ہو ہی نہیں سکتے کامیاب. اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا ہے، اپنے علم کا مظاہرہ کیا ہے، اس کی پہنچ کا مظاہرہ کیا ہے کہ کوئی ہے جو اس کے آگے کھڑا ہو سکے. کون ہے وہ؟ اللہ تعالیٰ نے کہا نا اس میں سورہ الرحمن میں کہ کل من علیہا فان، کل من علیہا فان، ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام فبأی آلاء ربکما تکذبان، یا معشر الجن والانس، اے جن و انس میری تم پہنچ سے نکل کے تو دکھاؤ، تم کر ہی نہیں سکتے ایسا کچھ. ٹھیک ہے نا، تو لمن الملک اليوم،
अल्लाह ताला क़यामत के दिन भी यही नारा लगाएगा, कौन है, किसकी है आज बादशाहत? और जवाब फिर आगे अल्लाह ताला खुद देंगे, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार। तो ये बड़ा ज़बरदस्त इसमें बयान है कि अल्लाह की ताकत का इजहार है, अल्लाह के इल्म का इजहार है, उसकी पहुंच का इजहार है कि तुम तो सोच बैठे हो अगर, तो याद रखो तुम नहीं अल्लाह को चैलेंज कर सकते, और अगर किया तो तुमने कामयाब नहीं होना, तुमने नाकाम ही होना है इसमें, हरगिज हरगिज नहीं होना। ये वलन तफालू जो ना, इसमें बड़ा जोर दिया गया, नेगेशन विद फोर्स, नेगेशन विद पावर विद फोर्स, कि तुम सोच नहीं सकते ऐसा कि तुम जीत जाओगे, ये सोचना भी ना कि तुमने जीतना है, हरगिज तुम नहीं जीत सकते अल्लाह के आगे, अल्लाह के आगे तुम नहीं कामयाब हो सकते, शिकस्त होगी। लेकिन इसमें एक और भी बड़ी बात है, ये कुरान पाक का समझे एक मौजा है, ये जो एक लफज ही है ना, दो लफज वलन तफालू, के कुरान के मुकाबले में कुछ नहीं आ सकता, अल्लाह के मुकाबले में कुछ नहीं आ सकता, और कुरान जैसी कोई चीज कोई ला ही नहीं सकता, बिल्कुल जैसे कुरान में अल्लाह ताला ने खुद इसका ऐलान कर दिया सूरह अल इसरा में, कि ये जिन्नो इन सब मिल जाएं और इस कुरान जैसा कुछ लाने की कोशिश करेंगे, ला यातून अभी मिसली ही, ये ला ही नहीं सकते इसके जैसा, बेशक ये सारे के सारे मिलकर भी सब कुछ कर ले। ये वही चैलेंज है जो सूरह इसरा में अल्लाह ताला दिया था ना, यहाँ पे अल्लाह ने उस चैलेंज को दो लफ्जों में समेट दिया कि ये ला वलन तफालू, हरगिज हरगिज तुम कामयाब हो ही नहीं सकते अल्लाह के खिलाफ, ये सोच लेना, कुरान जैसा कुछ नहीं तुम ला सकते। ये कुरान का वो चमकता रोशन मौजजा है, इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अजीम तरीन और सबसे खूबसूरत सबसे आला मौजजा कुरान करीम है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिर्फ यही नहीं है मौजजा, आपके कई मौजजात हैं, 1000 से ऊपर आपके मौजजात गिने गए, वो फिर कभी उस पर बात होगी। इस वक्त तवज्जो सिर्फ इस पॉइंट पर रखें कि कुरान की, इसीलिए हम आयत को आयत कहते हैं, वर्स नहीं उसको ट्रांसलेट करना चाहिए, आयत ही बोलना चाहिए, उसकी हर आयत एक मौजजा है, हर आयत में अल्लाह का सबूत है, अल्लाह के ताकत और उसके वजूद का हमारे सामने एक नमूना आ जाता है कि हमें अल्लाह को देखने की जरूरत ही नहीं है। ये जो दहरिये कहते हैं कि अल्लाह को दिखाओ, भाई इन इन आयतों को पढ़ के भी कोई कह सकता है कि हमें अल्लाह को नाउज़ बिल्ला देखने की चाहत है इस दुनिया में? क्यों हम इस किस्म का दावा करते हैं? तो ये अल्लाह ताला ये जब ये बात कह रहा है ना कि तुम हरगिज कामयाब नहीं हो सकते, ये कुरान का मौजजा है जो आज भी कायम है। इस ये कब कही थी ये बात? 1400 साल पहले, कि तुम कभी कामयाब हो ही नहीं सकते कुरान जैसा कुछ लाने में, और ये 1400 साल गुजर के आज तक कोई पैदा नहीं हुआ कुरान जैसा कुछ लाने में, इससे बड़ा क्या मौजजा होगा? इसीलिए हम कुरान की आयत को क्या कहते हैं? आयत। आयत का मतलब होता है मौजजा, निशानी, सबूत, दलील, बुरहान, हक और सदाकत का इजहार। इससे बड़ा क्या है? अल्लाह के हक होने का सबूत इससे बड़ा क्या होगा कि ये दो लफ्ज ही काफी हैं आपके लिए कि अल्लाह कहता है तुम हरगिज कामयाब नहीं होगे। अब उस आयत के अगले हिस्से में चलते हैं। अब कामयाब तो नहीं होना, तो अल्लाह कहता है फिर डर जाओ, अगर तुम अभी भी तुले हुए हो मेरी बगावत पे, मेरे सरकशी पे, मेरी ना मानने पे, कोई भी है, मोमिन है, मुनाफिक है, फासिक है, फाजिर है, काफिर है, मुलहिद है, दैरिया है, एथियस्ट है, एग्नोस्टिक है, सबको अल्लाह मैसेज दे रहा है कि बाज आ जाओ। जब तुम मेरे खिलाफ कामयाब हो ही नहीं सकते, मेरे कुरान जैसी एक सूरत भी नहीं ला सकते तुम, तो फिर तुम किस चीज के लिए अभी तक मेरी बात नहीं मान रहे? क्यों अभी तक तुम बगावत पे वो उतरे हुए हो? छोड़ दो ये सब, बच जाओ। याद रखो, ये वो आग नहीं है जो तुम दुनिया की आग देखते हो, ये वो आग है जिसका ईंधन, जिसका फ्यूल इंसान और पत्थर होंगे। देखें, आम जो आग होती है ना दुनिया की, उसके अंदर फ्यूलिंग के लिए आप तेल डालते हैं, आप लकड़ी उसमें डालते हैं, उसमें आप पेपर डाल सकते हैं, बर्नेबल, वो चीज़ें जिनसे वो आग को फ्यूलिंग मिलती है और उसकी ब्लेजिंग ज़्यादा होती है, उसके शोले भड़कते हैं। ये कैसी आग होगी कि इसके शोले आग से नहीं, वो पानी से, वो तेल से नहीं भड़केंगे, बल्कि इंसानों और पत्थरों से भड़केंगे? आम आग लगी हो ना, कोई बॉन फायर वगैरह आपने कहीं देखा हो, आग लगी हो तो उसके ऊपर आप 15-20 ढेर सारे पत्थर डाल दें तो आग बुझ जाती है। ये ऑपोजिट है, अल्लाह कह रहे ये वो आग है जिसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे, और पत्थर भी कोई आम पत्थर नहीं। अल्लाह इसमें यहाँ इन पत्थरों की तरफ कुरान की दूसरी आयात से पता चलता है, ये वो पत्थर है जिनको लोग पूजते हैं, बुत हो गए, इस किस्म की चीजें, वो भी इस आग में जाएंगी। इसका एक मतलब ये भी है कि अल्लाह के गजब से बच जाओ, वरना इस गजब का शिकार तुम भी बनोगे, और जिनको, जो तुम्हारे बुत है ना, किसी का बुत उसकी ख्वाहिशात है, किसी का बुत उसका शौहर हो सकता है, किसी का बुत उसकी बीवी हो सकती है, किसी का बोतल शराब की बोतल उसका बुत हो सकता है, किसी का बुत उसका पैसा हो सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन पे बद दुआएं की हैं, कुरान ने कहा है कि तुमने ऐसा बंदा देखा है जिसकी ख्वाहिशात ही उसका खुदा है,
उसकी ख्वाहिशात ही उसकी इबादत है, वो ही वर्शिप्स हिज डिजायर्स। अराइत मन इत्तखज़ इलाहु हवा, तो अल्लाह कहता है इंसान और ये पत्थर जितने तुम्हारे बुत हैं ये सब दोजख में चले जाएंगे, बच जाओ। ये वो आग है जिसका तुम्हें अंदाजा भी नहीं है, ये काफिरों के लिए तैयार की गई। तो लिहाजा तुम ये मैंने उनके लिए नहीं तैयार की कि जो इस जो नेक बंदे होंगे जो सीधे रास्ते पे चलना चाहते हैं वो चुन ले वो सीधा रास्ता। तुम अंदाजा कर लो ये कौन सी आग है, ये कोई आम आग नहीं है। इसलिए रसूल अल्लाह ने हदीस में बताया ना कि इसको 1,000 साल जलाया गया फिर ये स्याह हो गई, फिर 1,000 साल जलाया गया तो ये शायद काली हो गई, इस तरह के अल्फाज हैं हदीस में। ये तो आम आग नहीं है। तो इस पर तो यहाँ तक कह बैठे सुनने वाले कि ये तो दुनिया की आग भी होती तो काफी था, मगर यहाँ तो बात उससे बहुत ऊपर चली गई। अल्लाह ताला कहता है ये वो आग नहीं है, ये वो आग है जिसका ईंधन इंसान और पत्थर बनेंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको वो उसका बनने से बचाए ऐसी आग में जाने से। इसमें साफ पैगाम है अल्लाह की तरफ से कि अल्लाह के मुकाबले में कोई नहीं खड़ा हो सकता, उसके आगे कोई नहीं ठहर सकता। इसलिए बगावत का रास्ता बेकार है, इसमें कोई कामयाब नहीं होगा। चाहे कुरान का चैलेंज हो, कुरान बनाने की कोई जरूरत करे, या उसके सामने उसकी बात ना मानने की या बगावत की कोई जरूरत करे, दोनों तरफ से कामयाबी की बजाय क्या होगी, नाकामी। क्योंकि अल्लाह ने ये दो लफ्ज़ बोल दिए ना, वलन तफालू, हरगिज तुम मेरे खिलाफ कामयाब नहीं हो सकते, याद रखना ये बात। तो लिहाजा तुम अब डर जाओ, ख्याल करो, बचा लो अपने आप को। यहाँ पे फत्तकू जो ना तकवा का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, इसका यहाँ पे कू अनफुसकुम भी कुरान में अल्लाह ने सूरह तहरीम में बोला कि बचा लो अपने आप को। कू का मतलब होता है विका, विकाया, अपने आप को बचाना। खैरु अल विकाया खैरु मिन अल इलाज, ये अरबी जुबान में कू जो है ना, कू इसका मतलब होता है बच जाओ, बचा के चलना। इसीलिए वो शायर ने कहा ना, जिंदगी की राह में जरा चल, जिंदगी की राह में तू चल लेकिन जरा बच बच के चल। अल्लाह ताला मुझे और आपको जिंदगी की इस राह में बच बच के चलने की तौफीक दे, और हक पे सीधे रास्ते पे सिराते मुस्तकीम पे चलने की तौफीक दे, और कुरान पाक को, अल्लाह के कलाम को सुनने, उससे मोहब्बत करने, उसको समझने और उस पे अमल करने की हमें सच्ची तौफीक नसीब फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, वल्लाहु आलम।